नमस्कार दोस्तों, आपका भाई एडू एक्सप्लोरर 999 फिर से एक नई फ्री फायर वीडियो के साथ हाजिर है। तो ब्रासीलिया उतरेंगे। I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise. बंदूक। ओहो, पहले ही पे एक मूड फेकर मिल गई। अभी सारी लॉन्ग रेंज की गन्ने मिल रही हैं मुझे। हम्म। आ जाओ बाहर। दिखा तो था वही बंदा, मेरे को भी पता नहीं इधर ही आएगा। वेट करते हैं। वो भी रुक रहा होगा मुझे ही। AK-47 चाहिए मुझे अब। Double takedown. Triple takedown. पीछे से मारते हैं। यार बंदूक क्यों नहीं मिल रही मुझे? मेरे को चाहिए थी AK-47। भाग कहाँ रहा है भाई? ग्लो वाल तो यूज कर। यार बंदा बच गया मुझसे। Quadra takedown. चल गया ये भी, छुप के आ रहा था।
चलो कोई और है तो आ जाओ। ये लो मेरे को मिल गई एक के भी। पुल पे चलते हैं, यहीं से आएंगे बंदे अगर आना होगा तो उसके ऊपर चढ़ने की जगह तो है नहीं वैसे। ये रहा बंदा। Unstoppable! एक तो ये तो गया, एक और है ऊपर। चलो ये भी Rampage! गया। देखते हैं कोई और है अभी। मैं तो अब यहीं पे वेट करूंगा। इस घर में वेट करेंगे। कोई नहीं है क्या? फिर जाने का रास्ता कहाँ है? तो है नहीं, ये रहा। कितने 16 बंदे दिखा रहा है यार। सारे प्रो हैं क्या भाई? ये वीडियो यूट्यूब चैनल EDU एड्यू एक्सप्लोरर 999 पे चढ़ेगी। बंदे कहाँ हैं? एक बंदा भी नजर नहीं आ रहा है। ये दो बंदे दिख रहे हैं। चलो थोड़ी मस्ती करते हैं। क्या बात है भाई, पीछे आ रहा है बंदा। Takedown spree! खतरनाक भाई, Takedown खतरनाक। spree! दो बंदे और दिख रहे हैं। चलो Takedown spree! चलो जी। Takedown ये बचे हुए spree! 3 और हैं। तीन बंदे और हैं। तीन नहीं, दो ही हैं। ये लो एक ही बचा अब। है कहाँ पे?
वो रहा। इस बिल्डिंग में कहाँ यार? चलो मैं जीत गया। यस।